इस लैपटॉप के अंदर रैम 4 GB थी। अच्छा, जिसे हमें अपग्रेड करना था। समझ गया। बिना टाइम वेस्ट किए हमने लैपटॉप को ओपन करना शुरू कर दिया। सारे स्क्रू खोलने के बाद हमने ढक्कन को निकाल दिया। ठीक है। पेज ओपन होने के बाद हमें यहाँ पे 2 रैम स्लॉट दिखने लगे, जिसके अंदर ऑलरेडी 4 GB रैम है। हम इसमें 4 GB प्लस और करेंगे। दोबारा से हम इसके बैक पैनल को पैक कर देंगे और पूरे स्क्रू मार देंगे। लैपटॉप फुल पैक हो गया है। अब लैपटॉप को ऑन करके देखते हैं। तो गाइस फाइनली इसमें 4 GB से 8 GB रैम हो गई है। लैपटॉप की स्पीड काफी हद तक बढ़ चुकी है। आपके लैपटॉप के अंदर या कंप्यूटर के अंदर में कितनी GB रैम है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और ऐसे ही टेक से जुड़ी हुई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।